दर्शक बंधु नमस्कार। यहाँ है आमर गेंडू फूल चाष कराई। आउ देखन केते सुंदर होइछे। एटा आमर पाके हल्दिया गेंडू आउ हल्दिया टाइप रो अच्छे आउ टिके रेड कलर टाइप रो भी अच्छे। आउ जाके जदि दरकार अच्छे आपण मान डायरेक्ट कांटेक्ट करि पारबे 9178077230 नंबर रे। देखन केते सुंदर होइछे। जदि आपण चारा भी दरकार छै बोले मैं दे पारबी।